36 घंटे अभी ये रेनफॉल एक्टिविटी कंटिन्यू करेगी और हमने ऑरेंज अलर्ट रखा हुआ है पंजाब और हरियाणा में। उसमें पंजाब में 8 जिले ऐसे हैं जहां पे ऑरेंज अलर्ट है, जिसमें नॉर्थ वेस्टर्न पंजाब है और कुछ मालवा का भी, साउथ ईस्ट मालवा भी है। उसमें पठानकोट, गुरदासपुर, होशियारपुर, अमृतसर, तरन तारण, जलंधर, फिर आपका लुधियाना आ गया, मोगा आ गया, फरीदकोट आ गया, मुक्तसर साहिब, इन एरियाज में जो है हमने ऑरेंज अलर्ट आज रखा हुआ है। और इसी तरह से हरियाणा के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो हैं, जैसे पंचकुला, अम्बाला, यमुनानगर, कैथल, कुरुक्षेत्र, करनाल और फिर वेस्टर्न पार्ट में कुछ चांस है, हिसार, सिरसा, फतेहाबाद में। लेकिन ये आज एक्टिविटी रहेगी। आज हैवी रेनफॉल के चांसेस भी हैं इन जिलों में, एक दो जिलों पे संभावना है कि वो भी होगी। कल से रेनफॉल की इंटेंसिटी में कमी आ जाएगी, लेकिन ये कंटिन्यू करेगा। थोड़ा सा मूवमेंट नॉर्थ ईस्टवर्ड हो जाएगा, थोड़ा सा, क्योंकि ईस्टवर्ड मूव कर रहा है, और फिर परसों से ठीक हो जाएगा। परसों से फिर से मौसम दोनों राज्यों में सामान्य रहेगा।